जो हर वक्त आसपास रहे वो अक्सर नजर नहीं आता। माँ के साथ भी यही होता है, पता नहीं कब घर के किसी कोने में खो जाती है। वो इतना दिखती है कि दिखना बंद हो जाती है। तुमने आखिरी बार उसे आंख भर के कब देखा था? कब उसकी साड़ी या सूट की तारीफ की? कब उसकी चूड़ियों का रंग नोटिस किया? और कब उसकी नेल पॉलिश पर अपनी राय दी? आखिरी बार कब कहा था कि माँ जच रही हो, बहुत प्यारी लग रही हो? तुम क्या सोचते हो कि उसे सिर्फ तुम्हारा कमरा सजाना और तुम्हारा स्वेटर बुनना अच्छा लगता है? माँ भी कभी लड़की थी दोस्त, और दुनिया की हर लड़की की तरह उसे भी तारीफ सुनना अच्छा लगता है। क्या बात है कि घर की बुनियादें दीवारें, बाम और दर थे बाबूजी। घर की बुनियादें दीवारें, बाम और दर थे बाबूजी, और सबको बांधे रखने वाला खास हुनर थे बाबूजी। उनकी ही आवाज हमें हर सुबह जगाया करती थी। उनकी ही आवाज हमें हर सुबह जगाया करती थी। सारे घर का अनुशासन क्या, सारा घर थे बाबूजी। भीतर से खालिस जज्बाती और ऊपर से ठेठ पिता। भीतर से खालिस जज्बाती और ऊपर से ठेठ पिता। अलग, अनूठा, अनबूझा सा एक तेवर थे बाबूजी। और 3 मोहल्लों में उन जैसी कदकाठी का कोई न था। अच्छे खासे ऊंचे फुरे कद्दावर थे बाबूजी। 3 मोहल्लों में उन जैसी कदकाठी का कोई न था। अच्छे खासे ऊंचे फुरे कद्दावर थे बाबूजी। और अब तो उस सूने माथे पर कोरेपन की चादर है। अब तो उस सूने माथे पर कोरेपन की चादर है। अम्मा जी की सारी सजधज सब जेवर थे बाबूजी। कभी बड़ा सा हाथ खर्च थे, कभी हथेली की सूजन। कभी बड़ा सा हाथ खर्च थे, कभी हथेली की सूजन। मेरे मन का आधा साहस, आधा डर थे बाबूजी। इस दास्तां में मौत का किस्सा भी आएगा, सांसों के कारोबार में घाटा भी आएगा। हाय हाय क्या कहने हैं। इस दास्तां में मौत का किस्सा भी आएगा, सांसों के कारोबार में घाटा भी आएगा। और अर्ज करता हूं कि ये सोचकर मैं कोई लड़ाई नहीं लड़ा। वाह, सोचकर मैं कोई लड़ाई नहीं लड़ा। मैं जाऊंगा तो साथ में बेटा भी आएगा। हाय हाय वाह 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 वाह। शाम को जिस वक्त खाली हाथ घर जाता हूं मैं, शाम को जिस वक्त खाली हाथ घर जाता हूं मैं, मुस्कुरा देते हैं बच्चे और मर जाता हूं। शाम को जिस वक्त खाली हाथ घर जाता हूं मैं, मुस्कुरा देते हैं बच्चे और मर जाता हूं मैं। पूछो ना उससे कौन है, आता कहां से है, दिल की कहानी देखो सुनाता कहां से है। वाह। पूछो ना उससे कौन है, आता कहां से है, दिल की कहानी देखो सुनाता कहां से है। उसकी तरक्कियों की कहानी में मैं भी हूँ, कि उसकी तरक्कियों की कहानी में मैं भी हूँ। अब देखना है ये कि सुनाता कहां से है। वाह वाह वाह। दर्द ऐसा नजरअंदाज नहीं कर सकते। दर्द ऐसा नजरअंदाज नहीं कर सकते। जब्त ऐसा कि हम आवाज नहीं कर सकते। बात तो तब थी कि तू छोड़ के जाता ही नहीं। बात तो तब थी कि तू छोड़ के जाता ही नहीं। अब तेरे मिलने पे हम नाज नहीं कर सकते। शहर घूमता है काले चश्मे लगा के, गांव अब भी नजर मिला लेता है। क्या बात, कितने निश्चल हैं। शहर घूमता है काले चश्मे लगा के, गांव अब भी नजर मिला लेता है। शहर बीमार होता है दवाओं से, ड्रग्स।
शहर बीमार होता है दवाओं से, गांव बीमारी में भी खुद को जिला लेता है। शहर के घर से लोग खाली हाथ लौट जाते हैं, गांव में लोग बर्तन भी खाली नहीं लौटाते हैं। ये हमारा कल्चर है। गांव में लोग बर्तन भी नहीं खाली लौटाते हैं। नकली चेहरे गांव में भी हैं, मगर उनकी आंखें सच्ची हैं। शहर के भीतरी शोर से आटा चक्की की फुक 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 अच्छी है। गांव में देखो मुस्कुराती हैं फूल गोबियां, ऐसा लगता है स्माइल है। गांव में देखो मुस्कुराती हैं फूल गोबियां, शहर ने पहले बाल रंगे फिर हरी सब्जियां। पर देखा है मैंने, थोड़ा सा शहर घुस रहा है गांव में, कोई कर रहा है चुपके से छेद नाव में। एसी की कमी गिना रहा है पीपल की छांव में, पहिया पलायन का बांध लिया है पांव में। मेरी दुआ है खूब तरक्की करे ये जमाना, मगर गांव की लाश पे शहर मत उगाना। ये लास्ट बात है कि शहर बसा के गांव ढूंढते हैं। अजीब पागल है, हाथ में कुल्हाड़ी लेके छांव ढूंढते हैं। कितना दुश्वार है जज्बों की तिजारत करना, कितना दुश्वार है जज्बों की तिजारत करना, एक ही शख्स से 2 बार मोहब्बत। वाह, अरे वाह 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 भाई, क्या कहना वाह। कितना दुश्वार है जज्बों की तिजारत करना, एक ही शख्स से 2 बार मोहब्बत करना। वाह वाह वाह, जिसको तुम चाहो कोई और न चाहे उसको, इसको कहते हैं मोहब्बत में सियासत करना। वाह, अरे वाह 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 वाह, लियाकत भाई क्या कहना। जिसको तुम चाहो कोई और न चाहे उसको, इसको कहते हैं मोहब्बत में सियासत करना। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, मेरे लिए तुम कौन हो? कैसे बताऊं मैं तुम्हें, तुम धड़कनों का गीत हो, जीवन का तुम संगीत, तुम जिंदगी, तुम बंदगी, तुम रोशनी, तुम ताजगी, हर खुशी प्यार हो, प्रीत हो, मनमीत हो। आंखों में तुम, यादों में तुम, नींदों में तुम, ख्वाबों में तुम हो मेरी हर बात में, तुम हो मेरे दिन रात, तुम सुबह में, तुम शाम में, तुम सोच में, तुम काम में। मेरे लिए पाना भी तुम, मेरे लिए खोना भी तुम, मेरे लिए हंसना भी तुम, मेरे लिए रोना भी तुम, और जागना सोना भी तुम। जाऊं कहीं देखूं कहीं, तुम हो वहां, तुम हो वहीं। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, तुम बिन तो मैं कुछ भी नहीं। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, मेरे लिए तुम कौन हो? ये जो तुम्हारा रूप है, ये जिंदगी की धूप है। चंदन से तरशा है बदन, बहती है जिसमें एक अगन। ये शोखियाँ, ये मस्तियाँ तुमको हवाओं से मिली, जुल्फे घटाओं से मिली। होठों में कलियाँ खिल गई, आंखों को झीलें मिल गई। चेहरे में सिमटी चांदनी, आवाज में है रागिनी। शीशे के जैसा अंग है, फूलों के जैसा रंग है, नदियों के जैसी चाल है। क्या हुस्न है, क्या हाल है। ये जिस्म की रंगीनियां जैसे हजारों तितलियां, बाहों की ये गोलाइयां, आंचल में ये परछाइयां, ये नगरियां हैं ख्वाब की। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, हालत दिले बेताब की। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, मेरे लिए तुम कौन हो? कैसे बताओ, मेरे लिए तुम धर्म हो, ईमान हो, तुम्ही इबादत हो मेरी, तुम्ही तो चाहत हो मेरी, तुम्ही मेरा अरमान हो। तकता हूं मैं हर पल जिसे, तुम्ही तो वो तस्वीर हो, तुम्ही मेरी तकदीर हो। तुम्ही सितारा हो मेरा, तुम्ही नजारा हो। यूं ध्यान में मेरे हो तुम, जैसे मुझे घेरे हो तुम। पूरब में तुम, पश्चिम में तुम, उत्तर में तुम, दक्षिण में तुम, सारे मेरे जीवन में तुम। हर पल में तुम, हर छिन में तुम। मेरे लिए रास्ता भी तुम, मेरे लिए मंजिल भी तुम। मेरे लिए सागर भी तुम, मेरे लिए साहिल भी तुम। मैं देखता बस तुमको हूं, मैं सोचता बस तुमको हूं।
मैं जानता बस तुमको हूँ, मैं मानता बस तुमको हूँ। तुम ही मेरी पहचान हो, कैसे बताओ मैं तुम्हें। देवी हो तुम मेरे लिए भगवान हो। कैसे बताऊं मैं तुम्हें, मेरे लिए तुम कौन हो। कि आज हम दोनों को फुर्सत है, हम दोनों को फुर्सत है, चलो इश्क करें। इश्क दोनों की जरूरत है, चलो इश्क करें। इश्क दोनों की जरूरत है, चलो इश्क करें, चलो इश्क करें। इसमें नुकसान का खतरा ही नहीं रहता है, इसमें नुकसान का खतरा ही नहीं रहता है। ये मुनाफे की तिजारत है, चलो इश्क करें। आप हिंदू, मैं मुसलमान, ये ईसाई, वो सिख, ये मुनाफे की तिजारत है, चलो इश्क करें। आप हिंदू, मैं मुसलमान, ये ईसाई, वो सिख। यार छोड़ो, ये सियासत है, चलो इश्क करें। बस्ती बुरी नहीं है हमारे कयास में, बस्ती बुरी नहीं है हमारे कयास में, अच्छी है लड़कियां भी यहाँ आसपास में। बस्ती बुरी नहीं है हमारे कयास में, अच्छी है लड़कियां भी यहाँ आसपास में। हमको पता था छुप के मिला दी है आपने, हमको पता था छुप के मिला दी है आपने, अपने गिलास की भी हमारे। ये खौफ मिल कि अब कोई खतरा नहीं रहा, बेखौफ मिल कि अब कोई खतरा नहीं रहा। ठहराव आ गया है तेरे देवदास में। क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता, क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता, आंसू की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता। क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता, आंसू की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता। तू छोड़ रहा है तो खता इसमें तेरी क्या, तू छोड़ रहा है तो खता इसमें तेरी क्या। हर शख्स मेरा साथ निभा भी नहीं सकता। क्या कहने वजीर भाई। नहीं करनी मुझे शादी, ना होना मुझे पराई है। नहीं करनी मुझे शादी, ना होना मुझे पराई है। कैसे मैं तुमसे दूर रहूंगी, माँ जब सोच आंख भर आई है। सुनकर बेटी की बात, सुनकर बेटी की बात, माँ धीरे से मुस्काती है। पास बुला बैठा प्यार से उसको कुछ समझाती है। ये रीत पुरानी है बिटिया, जिसे हम सबको निभाना पड़ता है। आज नहीं तो कल बेटी को अपने घर जाना ही पड़ता है। थैंक यू। ये सिर्फ तुम्हारी नहीं, यहाँ हम सबकी यही कहानी है। जिसे बड़ा किया अरमानों से, वो बेटी एक दिन ब्याहनी है। अपनी क्षमता से ज्यादा हम वर तुम्हारा ढूंढेंगे। कह रही हो जिन्हें पराया, हमसे ज्यादा खुश रखेंगे। कि इस घर से जितना स्नेह मिला, उस घर को भी उतना देना। कोई गुस्से में कुछ कह भी दे तो भी तुम दिल पर मत लेना। जो आभूषण जहाँ के लिए बना हो, उसी जगह पर सस्ता है। और नए लोगों के बीच जगह बनाने में बिटिया थोड़ा वक्त तो लगता है। डोली में कर रहे विदा, डोली में कर रहे विदा, बस अर्थी में वापस आना। कभी हृदय आहत भी हो तो भी तुम खुद ही खुद को समझाना। धीरे धीरे एक दिन तुम उस घर के रंग में रंग जाओगी। इस घर के लिए पराई और उस घर का हिस्सा बन जाओगी। कि सारी बातों की गांठ बांधमा, सारी बातों की गांठ बांधमा, मैं संग अपने ले आई थी। पर ना जाने क्यों इस घर में भी और उस घर में भी मैं ही पराई थी। हर काम मैं करना चाहती हूँ जो मुझे नहीं भी आता है। पर थोड़ी भी गलती हो जाना जैसे यहाँ गुनाह हो जाता है। क्या यही सिखाया माँ ने तुम्हारी, क्या यही सिखाया माँ ने तुम्हारी। हर रोज मुझसे सब कहते हैं, सब छोड़ आई जिनकी खातिर, वो भी अक्सर चुप रहते हैं। थैंक यू। वो भी अक्सर चुप रहते हैं। सुबह सवेरे जल्दी उठकर हर काम मैं अपना निपटाती हूँ। कोशिश करके हार गई माँ, पर मन जीत ना पाती हूँ।
अपने सारे अरमानों की फिर एक चादर ओढ़ सो जाती हूँ। समझाया था तुमने जैसा वैसा तो कुछ भी ना पाती हूँ। हर रोज आंख नम होती है, हर रोज हृदय भर आता है। बहू भी बेटी होती है, कोई क्यों समझ ना पाता है। थैंक यू। कहने को हर रिश्ता अपना, कहने को हर रिश्ता अपना, पर अपनेपन से कोसों दूरी है। ये कैसी रीत है दुनिया की, माँ कैसी मेरी मजबूरी है। ना जाने कब ये घर मुझे पूरे मन से अपनाएगा। जो प्यार मिला माँ पापा से क्या यहाँ कभी मिल पाएगा। थैंक यू। जमाना जिसके लिए एहतमाम करता है वो मेरे दिल के खंडर में कयाम करता है। जमाना जिसके लिए एहतमाम करता है वो मेरे दिल के खंडर में कयाम करता है। ज़ईफ बाप से जो बात तक नहीं करता, अमीर शहर को झुककर सलाम करता है। मैं सोचता हूँ न जाने कहां से आ गए हैं, हमारे बीच जमाने कहां से आ गए। वाह वाह वाह। मैं सोचता हूँ न जाने कहां से आ गए हैं, हमारे बीच जमाने कहां से आ गए हैं। मैं शहर वाला सही, तू तो गाँव जाती है। तुझे बहाने बनाने कहां से आ गए। मर्द का एक स्टीरियोटाइप है, बड़ी माचो वाली हाइप है। वो घर चलाएगा, वो लड़की को बचाएगा, वो रोएगा नहीं, वीक नहीं होगा। मुझे लगा ये तो साला कुछ ठीक नहीं होगा। मुझे ना हीरो, ना सेवियर, ना सुपरमैन बनना था, जो रो सके, जो गा सके, किसी को बचा पाए तो बचा सके, ऐसा मैन बनना था। टाई बांधना मुझे नहीं आता, पर खाना ठीक ठाक बनाता हूं, ऐसा मैन। तुम्हारी इंग्लिश स्लो है या फास्ट है मुझे फर्क नहीं पड़ता। तुम गे हो, स्ट्रेट हो, तुम्हारी क्या कास्ट है मुझे फर्क नहीं पड़ता। तुम्हें पता है बच्चों को मैं भी संभालता हूँ। वो थक के आती है तो जिंजर वाली चाय भी उबालता हूँ। लड़का और लड़की में फर्क बहुत है, और ये फर्क खूबसूरत है, ये मैं जानता हूँ। पर फर्क करने को सबसे बड़ा गुनाह मानता हूँ। शायद इसीलिए अपने बेटे से कहता हूं कि जरूरी नहीं उनके लिए कुर्सी खींचना है, गाड़ी का दरवाजा खोलना, पर जब कुछ गलत हो सबसे पहले बोलना। क्योंकि सिक्स पैक से नहीं बनते हैं मर्द, ना ज्यादा कमाने से बनते हैं, ना चिल्लाने से, ना आंसू छुपाने से बनते हैं। किसी और को ठंड लगती है तो दिल उसका भी सर्द होता है, कि जिसको दर्द होता है असल में वही मर्द होता है। बड़ी सर्द हैं हवाएं, शब गम पिघल रही है। बड़ी सर्द हैं हवाएं, शब गम पिघल रही है। वो धुआं सा उठ रहा है, कोई शाख जल रही है। वाह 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 वाह। वो धुआं सा उठ रहा, कोई शाख जल रही। मुझे एक लाश कहकर न बहाओ पानियों में। वाह। मुझे एक लाश कहकर न बहाओ पानियों में। मेरा हाथ छू के देखो, मेरी नब्ज चल रही है। वाह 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 वाह। हर किसी के सामने तृष्णा लबी खुलती नहीं, एक समंदर के सिवा सबसे नदी खुलती नहीं। हर किसी के सामने तृष्णा लबी खुलती नहीं, एक समंदर के सिवा सबसे नदी खुलती नहीं। अब हमारे बीच दरवाजा नहीं दीवार है। क्या अच्छा मिसरा है। अब हमारे बीच दरवाजा नहीं दीवार है, और कोई दीवार दस्तक से कभी अब हमारे बीच। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर पे नया कपड़ा पहनाता था। ईद वीद की समझ ना थी, पर फिर भी मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के वांदे थे, पर एफडी में पैसा जुड़ रहा था, और उसके खुद के सपने अधूरे थे, पर मेरे लिए बुन रहा था। ये बात तब की थी जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा, साल बढ़ा, पर तब भी सब अनजान था। मैं फिर भी उसकी जान था।
बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिससे छीना मैंने उसका सोना था। सुबह फजर तक गोदों में खिलाता, झूलों में हिलाता, फिर दिन में कमाता, शाम में चला आता, कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोते हुए हंसाया था। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, पर वो मेरे इशारे समझ रहा था। मैं खुद इस बात से हैरान हूं आज कि कल वो मुझे किस तरह पढ़ रहा था। अब्बा तो छोड़ो यार, अभी आ भी निकला ना था, पर वो मेरी हर फरमाइशों को पूरा कर रहा था और मैं भी उसके लाड प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो निकल ना जाए, अब उसके कदमों पे नजरें रखने लगा था और मुद्दे तो हजार थे बाजार में उसके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज उसको इसका इंतजार था। और मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब होती थी दस्तक तो वॉकर से झांकता रहता था। देख के उसकी शक्ल में दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे आते थे उससे उसे अपने करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ के सब कुछ मुझे सीने से लगाता था। कभी हवा में उछालता था, कभी करतब दिखाता था मेरी एक मुस्कान के लिए। कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था और सो सकूं रात भर सुकून के साथ। इसीलिए पूरी रात एक करवट में गुजारता था। पर वो बचपन शायद अब सो चुका था और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था। चाहे वो फिर खुद बिना पंखे के सोना हो या मुझे हवा में सुलाना, या फिर ईद का वो खुद पुराना कपड़ा पहनना हो और मुझे नया पहनाना, या तपते हुए बुखार में वो ठंडे माथे पे रखी हुई पट्टियां हो, या मेरी हर जिद के आगे झुक जाना। वो बचपन था, वो गुजर गया, वो रिश्ता था, वो सिकुड़ गया और मैं उस कुर्बानी के बोझ को उठा नहीं पाया। इसीलिए वो शहर में कहीं दूर छोड़ आया। नया शहर था, नए शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे एक बचपना लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो आने लगा था, क्या जरूरत है बाप को, ये सोच मुझ में पलने लगी थी। और उधर मेरा बाप बेचैन था मेरी याद में कि कुछ रोज तो घर आजा बेटा, बस यही था उसकी फरियाद में। और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या जरूरत है तुम्हें अब्बू इतने पैसे की, अब ये सवाल करने लगा था। अब घड़ी का कांटा फिर पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, आज किसी का बाप बन चुका था और हसरतों का स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगा मेरा बेटा, मैं भी यही सोचने लगा था। अब दुनिया में ना उससे कोई आगे था, ना कोई अपना था, सब पराया था, बस वही एक सपना था। तब मुझ में एक जज्बात उमड़ने लगा था, जिस जज्बात से मैं हमेशा अनजान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पे। अब मुझे ये समझ आने लगा था, बेरोज मोहब्बत की मूरत होता है जो लफ्जों में ना बुना जाए और कलमों से जो ना लिखा जाए, वो होता है बाप। जो रोते हुए को हंसा दे और खुद को माजूर बना के तुम्हें खड़ा कर दे, वो होता है बाप। और ये एक मैसेज पूरी आवाम के लिए कि एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। जिसकी उंगली का सहारा पकड़ के चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबगार होगा। और जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी वक्त बचा है कुछ खास तुम्हारे पास, तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा। और जन्नत के तलबगार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि वही कल जन्नत का सरदार होगा। सब गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना उसको, क्योंकि आज तो बाप है पर वो कल तुम्हारे साथ ना होगा, कल तुम्हारे साथ ना हो। और मैं इस नज़म का कोई नाम रख नहीं पाया क्योंकि मैं बाप को एक लफ्ज में बता नहीं पाया। थैंक यू। उसने पूछा तो मेरे बारे में कुछ मत कहना, और न पूछा तो उसे हाल सुनाना मेरा। वाह। उसने पूछा तो मेरे बारे में कुछ मत कहना, और न पूछा तो उसे हाल सुनाना मेरा। तुमको सीने से लगा लेगा मेरा दावा है, तुमको सीने से लगा लेगा मेरा दावा है। उसको जाते ही कोई शेर सुनाना मेरा। लड़ सको दुनिया से जज्बों में वो शिद्दत चाहिए। क्या कहना नदीम, वाह वाह वाह। लड़ सको दुनिया से जज्बों में वो शिद्दत चाहिए। वाह वाह वाह। इश्क करने के लिए इतनी तो हिम्मत चाहिए। वाह वाह वाह। इश्क करने के लिए इतनी तो हिम्मत चाहिए। वाह वाह वाह। कम से कम
मैंने छुपा ली देखकर सिगरेट तुम्हें। इश्क करने के लिए इतनी तो हिम्मत चाहिए कम से कम। मैंने छुपा ली देखकर सिगरेट तुम्हें। वाह वाह वाह। और इस लड़के से तुमको कितनी इज्जत चाहिए। वाह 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 वाह। जाने वाह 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 वाह। कम से कम मैंने छुपा ली देखकर सिगरेट तुम्हें। और इस लड़के से तुमको कितनी इज्जत चाहिए। वाह वाह। हादसा बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा। जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा। जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। चोर उचक्कों की करो कद्र। चोर उचक्कों की करो कद्र के मालूम नहीं कौन कब कौन सी सरकार में आ जाए। कभी दादी कभी नानी से अलग कर दिए गए। कभी दादी कभी नानी से अलग कर दिए गए। बच्चे परियों की कहानी से अलग भाई वाह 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 वाह। कच्ची उम्रों में हमें काम पर लगा दिया गया। कच्ची उम्रों में हमें काम पर लगा दिया गया। हम वो बच्चे जो जवानी से अलग कर दिए गए। वाह। जंग लड़ने के लिए सीन में लाए गए हम। अमन होते ही कहानी से अलग कर दिए गए। भाई वाह। पहले दुनिया ने सिखाया हमें तैराकी का फन। पहले दुनिया ने सिखाया हमें तैराकी का फन। तैरना आया तो पानी से अलग कर देगा। भाई बहुत अच्छा है। वाह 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 वाह। जिन झीलों का बस कागज में नक्शा रह गया, आज जिन झीलों का बस कागज में नक्शा रह गया, एक मुद्दत तक मैं उन आंखों से बहता रह गया। वाह वाह। मैं उसे नाकाबिले बर्दाश्त समझा था मगर वो मेरे दिल में रहा और अच्छा खासा रह गया। मैं उसे नाकाबिले बर्दाश्त समझा था मगर वो मेरे दिल में रहा और अच्छा खासा रह गया। अंधेरी रात में रहते तो कितना अच्छा था। अंधेरी रात में रहते तो कितना अच्छा था। हम अपनी जात में रहते तो कितना अच्छा था। अंधेरी रात में रहते तो कितना अच्छा था। हम अपनी जात में रहते तो कितना अच्छा था। शेर सुनिएगा। दुखों ने बांट लिया है तुम्हारे बाद हमें। दुखों ने बांट लिया है तुम्हारे बाद हमें। तुम्हारे हाथ में रहते तो कितना अच्छा था। तुमने जी भर के तो बर्बाद किया है मुझको। तुमने जी भर के तो बर्बाद किया है मुझको। और क्या रह गया क्यों याद किया है मुझको। क्या बात। तुमने जी भर के तो बर्बाद किया है मुझको। और क्या रह गया क्यों याद किया है मुझको। और मैं जरा भूल गया तुमको तो इतना गुस्सा। मैं जरा भूल गया तुमको तो इतना गुस्सा। जैसे तुमने तो बड़ा याद किया है मुझको। मैं शुरू करती हूँ कि भाई की लाडली हैं और हैं हर फिक्र से अनजान। भाई की लाडली हैं और हैं हर फिक्र से अनजान। माँ का सपना और हैं पिता का अभिमान। पर क्या जानते हैं आप कि नन्ही सी इन परियों की एक दायरे से बाहर कभी उड़ान नहीं होती। और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती। जन्म लेते ही माँ इनके शादी के गहने जुटाने लगती है। क्या सही है क्या गलत हर बात पर समझाने लगती है। देखो तुम लड़की हो अपना ध्यान रखना। ज़माने को बदलना मुमकिन नहीं इसलिए कपड़ों का खास ख्याल रखना। सुनो किसी की बातों में मत आना और कुछ भी गलत लगे तो सबसे पहले आकर मुझे बताना। ज़माने के साथ चलना इन्हें बेशक सिखाया जाता है पर साथ ही एक दायरा भी समझाया जाता है। खुद की ही जन्मी दुनिया में ये खुद ही महफूज नहीं होती और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती। थैंक यू। बचपन से ही कभी रूप कभी रंग तो कभी व्यवहार को लेकर टोकी जाती है। तुम अकेले कैसे करोगी कहाँ रहोगी कहना जाने कितने अवसरों से रोकी जाती है। कहने को लड़कों के बराबर हैं आज,
कहने को लड़कों के बराबर हैं आज, पर मौका मिलते ही आंखें इन पर सेकी जाती है। कभी जन्म से पहले तो कभी हवस का शिकार बन फिर कूड़े में फेंकी जाती है। गलतियां कई नज़रअंदाज करती हैं बेशक, गलतियां कई नज़रअंदाज करती हैं बेशक, पर नज़रिए से कभी ये किसी के अनजान नहीं होती। और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती। एक घर में बचपन बीते और दूसरे में जीवन बिताना पड़ता है। एक घर में बचपन बीते और दूसरे में जीवन बिताना पड़ता है। माँ, भाई, बहन, पापा का प्यार मानो एक दिन में भुलाना पड़ता है। एक हाथ से कई रिश्ते छूटे और दूसरा हाथ कई रिश्तों के लिए बढ़ाना पड़ता है। कई बार मन मिले ना मिले, पर उम्र भर बेमन ही हर बंधन निभाना पड़ता है। एक शख्स की खातिर, किसी एक शख्स की खातिर ये अपनी पूरी ज़िंदगी बदल लेती हैं, फिर भी इनकी उम्र भर अपनी कोई अलग पहचान नहीं होती। और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं। बात बात पर आंखें इनकी गीली होती हैं, बात बात पर आंखें इनकी गीली होती हैं। बेवजह बेतुकी बातों पर ये अक्सर रोती हैं। हाँ को ना और ना को हाँ कहती हैं, मुँह से कुछ कहे ना कहें पर बात सारी मनवाती हैं। बातें ये खुद की अपने तक रख नहीं पाती हैं, बस तुझे बता रही हूँ, किसी को कहना मत, कह फिर सबको बताती हैं। आदतों में गलतियाँ कई शुमार हैं बेशक, आदतों में गलतियाँ कई शुमार हैं बेशक, पर नीयत इनकी कभी बेईमान नहीं होती। और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं है। साल में सैकड़ों बार इन्हें देवी बना पूजा जाता है। साल में सैकड़ों बार इन्हें देवी बना पूजा जाता है। फिर महीने के उन दिनों में न जाने क्यों अलग सोचा जाता है। बहुत से रिवाज बने हैं इन दिनों के लिए, यूँ तो बहुत से रिवाज बने हैं इन दिनों के लिए, पर अफसोस इस दर्द पर किसी का ध्यान न जाता है। लड़की है, ठीक से काम न कर पाएगी, कभी बीमारी, कभी फैमिली, तो कभी कुछ और बहाना बनाएगी। भगवान का दिया हर दर्द सर आँखों पर ज़माने तेरी ये सोच बर्दाश्त नहीं होती। और जितना सोचते हैं हम, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती। ना समझ है तू, अभी तुझको पता ही क्या है। ना समझ है तू, अभी तुझको पता ही क्या है। इज्जतें खो के तेरे पास बचा भाई, वाह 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 वाह। इज्जतें खो के तेरे पास बचा ही क्या है। और मैंने बेटे का हर एक शौक किया है पूरा, फिर भी बेटे को ये लगता है किया है। वो शख्स बाअमल था मगर जिद पड़ गया। वो शख्स बाअमल था मगर जिद पड़ गया। अपनों से दूर होके मुसीबत में पड़ गया। क्या कहना। वो शख्स बाअमल था मगर जिद पड़ गया, अपनों से दूर होके मुसीबत में पड़ गया। मिट्टी से अपनी जो भी वफाएं न कर सका, वो पेड़ आंधियों में जड़ों से उखड़ गया। क्या कहना है। मिट्टी से अपनी जो भी वफाएं न कर सका। क्या कहना। मिट्टी से अपनी जो भी वफाएं न कर सका, वो पेड़ आंधियों में जड़ों से उखड़ गया। और उसने भी सबके साथ मेरी की मुखालिफत। क्या कहना। उसने भी सबके साथ मेरी की मुखालिफत, जिसके लिए मैं सारे जमाने से लड़ गया। क्या कहना। वाह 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 वाह। उसने भी सबके साथ मेरी की मुखालिफत। जिंदाबाद जिंदाबाद भाई। जिसके लिए मैं सारे जमाने से लड़ गया। वो कौन था? क्योंकि अभी तो मैंने पहली सांस भी ना ली थी और उसकी धड़कनें तेज़ हो चुकी थी। मेरी पहली किलकारी सुनते ही पूरे अस्पताल में मिठाई बट चुकी थी। याद नहीं मुझे कि पहले किसकी गोद में गिरा था, पर शायद उसी का हाथ था जो सबसे पहले मेरे सर पे फिरा था। हाँ, खाने के वांदे थे हमारे घर में, पर फिर भी खिलौने सजा रखे थे। अपने सपने बीच में ही छोड़कर मेरे लिए एफडी में पैसे बचा रखे थे। कौन था वो आदमी? क्योंकि लफ्ज़ों की दुनिया से तो मैं अभी भी अनजान था, पर ना काम ना दुनिया ना दोस्त, बस मेरा हंसता चेहरा ही उसकी असली जान था। दिन भर वो धूप में तपता रहता, मिट्टी में अपना बदन भिगोता रहता था, लेकिन घर आते ही सब छोड़ छाड़ कर कभी मुझे हवा में उछालता, कभी हाथी कभी घोड़ा बनकर मुझे सीने से लगाता रहता था। वो खुद अनपढ़ गवार रह गया था शायद, पर मुझे पढ़ा रहा था। पैरों में मेरे छाले ना पड़ जाए इसलिए कंधे पर बिठाकर स्कूल ले जाया करता था। कौन था वो जो अपने हिस्से की रोटी मुझे खिलाकर खुद भूखे पेट सोता था, खुद फटे पुराने कपड़े पहन लेता, पर हर दिवाली में मुझे नए कपड़े पहनाता था? एक छोटे से घर का किराएदार था। 4 लोगों के परिवार का बस वही एक सहारा था।
माँ की दवाएं, बहन की शादी और मेरी हर खुशी के लिए किसी और के सामने हाथ फैलाए, सर झुकाए किस्मत का मारा था। आखिर कौन था वो जिसे बुखार तो आता था लेकिन गोली नहीं लेता था, दर्द तो होता था लेकिन बांट नहीं पाता था, और शायद आंसू आता था उसकी प्यारी सी आंखों में लेकिन कभी बह नहीं पाता था। आखिर कौन था वो जो मेरी जवानी के साथ खुद बूढ़ा हो रहा था, दर्द ने उसके पैरों को जकड़ रखा था पर मेरे लिए भाग रहा था। जवानी मुझ पर चढ़ती गई, बाल उसके सफ़ेद होने लगे, जवानी मुझ पर चढ़ती गई, बाल उसके सफ़ेद होने लगे। जो अब तक मेरी आंखों के साथी थे, आज वही आंसू उसकी आंखों से रोने लगे। घुटनों से लेकर चलने तक का सफ़र मैंने उसके साथ तय किया, घुटनों से लेकर चलने तक का सफ़र मैंने उसके साथ तय किया था, लेकिन अब जवानी मुझे दौड़ने के लिए कह रही थी और वो मेरे साथ नहीं दौड़ सकता था। इसीलिए अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए मैं इतना नीच बन चुका था कि उसे बीच राह में बेहाल बेसहारा गिरता हुआ छोड़ देना चाहता था। आखिर भूल जो गया था कौन था वो, क्योंकि अब पैसे जो कमाने लगा था तो उसकी हर नसीहत मुझे गुस्सा दिलाती थी। और बेटा सब ठीक तो है ना, उसकी ये हमदर्दी भी मानो मेरे सीने में आग लगाती थी। वक्त ने करवट बदली, आज तक मैं किसी का बेटा था, अब मैं भी वही आदमी बन चुका था, वही सपने, वही ख्वाहिशें और वही छोटा सा चेहरा मेरा खुदा बन चुका था। इससे पहले कि मैं अपनी गलतियों का बोझ हल्का कर पाता, वक्त ने एक बार फिर अपनी ताकत दिखाई ताकि वही वक्त मुझ पर हंस पाता। और अगली सुबह मेरे माथे की सबसे मजबूत छत का हर एक पन्ना खाक बन चुका था, क्योंकि वो मेरा बाप था जो राख बन चुका था। संभाल लेना उन लड़खड़ाते कदमों को जो आज छड़ी का सहारा लेकर चल रहे हैं, क्योंकि याद रखो कल तुम्हारा बेटा भी समझदार होगा। और अगर नहीं कर पाए अपने पिता से सच्ची मोहब्बत तो वही बेटा इन्हीं लफ्ज़ों का हकदार होगा। और दुआ करता हूँ वो लम्हा तुम्हारी ज़िंदगी में कभी ना आए, क्योंकि उस लम्हे का हर एक कतरा बहुत ही दर्दनाक होगा। लेकिन वक्त अभी भी बचा है तुम्हारे पास थोड़ा सा, क्योंकि कल इसी वक्त का हर एक लम्हा तुम्हारा कर्जदार होगा। और ज़रा सोच के देखो, आज तो वो तुम्हारा बाप है, कल अगर वो ना रहे तो क्या होगा।